हे गाइस, ब्लॉग 16 में आपका स्वागत है। तो मैं जा रहा हूँ सिगोरी, कपड़ा फिटिंग करवाने जा रहा हूँ। कुछ लूज सी दिया मेरा ब्लेजर, तो ब्लेजर को फिटिंग कराना है उसके पास। तो चलता हूँ सिगोरी, इतना धूप है तो इसको साइकिल में टांगता हूँ गाइस फिलहाल। इसको लेके चलते हैं जल्दी। पहुँच चुके हैं सिगोरी। कपड़ा चलते हैं अंदर दुकान में देने के लिए। इस कपड़ा को साइकिल लगा दी, यहाँ पे ताला मार दिया है। तो गाइस, हमने कोट फिटिंग के लिए दे दिया है। यहाँ पे 24 तारीख को मिलेगा। और छोटे भाई का जो फुल पैंट था उसका भी ले लिया है, फिटिंग हो गया है। अंदर दे दिया दुकान में। चलता हूँ यहाँ से, अभी काम हो गया है। बहुत मुश्किल के बाद मिला गाइस, नहीं पो रहे थे देने के लिए, लेकिन बसा बची थोड़ा सा हो गया। एक भैया ने हेल्प किया, दुकान वाला, तो मिल गया। दुकान तो हो गया है, लेकिन लेंथ अभी फिटिंग नहीं होगा, ऊपर वाला हो जाएगा फिटिंग। और भाई क्या हाल चाल, क्या देख रहे हो? गाइस हमारे फ्रेंड्स, क्या नाम आपका? ना मेरा नाम सन्नू है। सन्नू। कहाँ आपका घर? कहाँ है? मेरा मसौरी। मसौरी। तो तुम यहाँ पर रहते हो? गाइस इनका दुकान है, देखो जीन्स का है। जीन्स शर्ट टी शर्ट रखते हैं यहाँ पे। ये फ्लिपकार्ट से मेरा एक पावर बैंक आया है। तो मैं तो सिगोरी में हूँ, तो फ्रेंड को बोला वो पिकअप कर लिया है और मैं पेमेंट यहाँ से कर दिया हूँ। तो मैं जाता हूँ तो देखता हूँ कैसा है मेरा प्रोडक्ट। फाड़ दिया था तो उसको सिलवाने के लिए दिया था, यहाँ पे सिल गया। ये कहाँ फाड़ा है? देखो ये फाड़ दिया पूरा। इसको सिलवाने के लिए दिए थे, सिला गया है। ट्राउजर काम हो गया गाइस। ट्राउजर चलते हैं यहाँ से, पैक करते हैं। ट्राउजर को सिल गया है, पैसा देते हैं। 30 रुपया हुआ है इसका, पेमेंट करते हैं अभी इसको। ये रहा समोसा, 2 समोसा मैंने मंगाया है। अभी गरम गरम छना कराया है। ग्रेवी मुझे बहुत घटिया लग रहा है। इससे चावल बनता है तो उसमें से मार नहीं निकलता है, मार कि इसमें मार डाल दिया है। मार डाल के इस ग्रेवी को तैयार किया। तो ऐसा ही लग रहा है ना, घटिया लग रहा है। ऑनलाइन नहीं लेता है दुकान वाला, ऑनलाइन नहीं लेता है। तो मैं चीज लेके आ गया हूँ। 30 रुपया 20 का समोसा खाया, 50 रुपया दिया उसको। तो मैं 30 का काट के दिया, पैसा देता हूँ, कपड़ा लेता हूँ। लीजिए भैया। तो गाइस कपड़ा ले लिया हूँ, इसमें सिलाने के लिए दिया था ना, वो है। इसमें टांगता हूँ उसको। और भाई देखो, एक बाइक से गिर गया लड़का, बताओ तो क्या। ये देखो एक लड़का गिरा बाइक। खैर बना की वजह से गाड़ी नहीं आ रहा था। कैसे चला रहे भैया, आराम से चलाइए। तो गाइस बाइक वाला गिरा है, वो जानते हो, रोड पर बालू इतना गिरा हुआ है ना कि स्लिप कर रहा है चक्का। आगे से बहुत सारा कहीं ने ठोक दे मुझे। गाइस ये सीन है गोपीपुर आरा मशीन के पास का। देखो यहाँ पर बालू कितना इकट्ठा कर रहा है ये, जैसे भी अभी एक लगा हुआ। इधर देखो पूरा स्टोर कर रहा है गाइस बालू का यहाँ पे। और ये रखेगा बालू को, और बाद में जब महंगाएगा तो यहाँ से सेल करेगा। मैं सिगोरी से अभी तो घर ही जा रहा था फिलहाल, लेकिन मैं बीच में रुक गया। साइकिल इधर रोक दिया हूँ, लगा दिया हूँ। गाइस कितना शांति लग रहा है मुझे, कितना रिलैक्स फील हो रहा है। गांव में न गाड़ी का शोरशोर, न पोल्यूशन, इस सब से हम लोग बहुत दूर रहते हैं। गांव में मुझे अच्छा लगने लगा है। पहले मैं शहर में रहता था, अभी जब गांव आया ना तो गांव मुझे बहुत पसंद आ गया। तो गांव में बहुत शांति है। हमें भी क्या चाहिए, हमें भी शांति चाहिए। यहाँ गाइस हमें गांव में बहुत शांति लगता है। जब शाम को टहलो तो फ्रेश हवा मिलेगा।
अभी सनसेट हो रहा है, देखो गाइज। मैंने मंगाया प्रोडक्ट पावर बैंक फ्लिपकार्ट से। इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कैसा है ये। तो खाली डब्बा है। वीडियो बनाई थी हाँ। और इसमें है बैटरी। बहुत भारी लग रहा है, बहुत भारी लग रहा है इसमें। अच्छा खासा वजन है इसका। अंदर में देखते हैं। ये रहा बैटरी। बोट का है गाइज, बोट का बोट का है। 27,000 mAh बैटरी है। समझो कितना टिकेगा। दो इसमें देखो 4 दिया है। चार्जिंग के कितना पॉइंट है? 1 2 3 4 दिया है इसमें। ये रहा। इसके अंदर खाए वाला मिठाई खाई वो। गाइस इसके अंदर एक ये दिया केबल, देखो एक केबल दिया है। केबल दिख रहा है ना? टाइप सी है। इसको इसमें लगाकर चार्ज कर सकते हैं फ़ोन। कैसा लगा मुन्ना? कैसा लगा तुमको, ये बताओ। बढ़िया तो है। बढ़िया है। तुम ही मंगा लो एक। जा करके पानी में डुबा के रखी हो, ज़्यादा दिन तक ला चलता हुआ। इसके अंदर तो कुछ दिया है और। अच्छी है। अच्छा ये इसमें दिया है, मतलब इसमें दिया है पढ़ने के लिए। पढ़ो इसमें क्या क्या, इसको कैसे यूज़ किया जाएगा, इसमें सब लिखा हुआ है। और इसका वारंटी भी है। बंद करो। बीस पे हाँ वो जाने अब वो ना कही थी ना कि तोरा मिलता 20 दिन बाद अथिया जैकेट कोटवा पेटवा मिले जरवा। हम कहले हम चल गए शादी में बढ़िया से। पूरा बसा बसी करे लगले ओकरे तो कोने वाला से। कह दिल 20 दिन बाद मिलता। हमारा दिमाग खराब होना। तो हम 20 दिन हम सिवैली कहला। फिर दुकान वाले कपड़वा लेने लाएंगे से वो आलू। तो हम कहले कि भाई केकरा के दबा दिला कपड़ा से तो ढीला सी दिल था ना। कहते थे कि 20 दिन बाद आई चल गए शादी में। तो फिर लास्ट में कहलो कि ठीक है कर दो। जातेला कल है जातेला इधर से बढ़िया सब। खाली खाली जो नीचे लेंथ है ना, जो कटावला कही थी वो अभी ना हो पतवा। वो बाद में कर देबो। नीचे लंबेवा ना। हाँ